Assalamu alaikum. This is Shazia from UP Salana. We are going to study about cloning, and this will be our last class for the chapter Reproduction in Animals. तो आज हम क्लोन देखेंगे, not cloning, clone देखेंगे हम. So a clone, first animal clone to be produced was Dolly. It was a female sheep, and it was born on 5th of June 1996. So it was a clone. Or what is a clone? Clone is the exact copy of an animal, of a complete animal or part or some other tissue or living tissue. It's an exact copy of a cell, living part, or a complete animal. That is a clone, and the process is known as cloning. Process which produces a clone, that's cloning. And what is clone? ये एक जानवर के या तो उसकी कोई सेल का या उसकी कोई बॉडी पार्ट का या उसकी पूरे बॉडी का, मतलब पूरे ऑर्गेनिज्म की एक एग्जैक्ट कॉपी बनाना, that is known as a clone, जो बना, and the process is known as cloning. It was performed by Ian Wilmot, scientist. It was performed by Ian Wilmot and his colleagues in Edinburgh at the Rosalind Institute in Edinburgh in Scotland. Scotland. And finally Dolly was formed. It was a female sheep. Okay, this was a clone. Dolly was a clone. It was born on 5th of June 1996. तो इसके लिए, क्लोनिंग के लिए, दो शीप को लिया गया था, दो फीमेल शीप को लिया गया था. एक फीमेल फिन डॉर्सेट शीप था और दूसरा था स्कॉटिश ब्लैक फेस ईव. ठीक है, ब्लैक फेस ईव. तो क्या किया गया, ये जो फीमेल फिन डॉर्सेट शीप है, इसकी मेमोरी ग्लैंड से सेल ली गई. ठीक है, इसकी मेमोरी ग्लैंड से एक सेल ली गई. यहाँ स्कॉटिश ब्लैक फेस ईव, ये भी फीमेल शीप थी, इससे एग लिया गया. फिर इस एग से न्यूक्लियस को रिमूव किया गया. तो इस एग से न्यूक्लियस को रिमूव किया गया. ठीक है, नाउ दिस इज अ न्यूक्लियस लेस एग. यहाँ जो मेमोरी ग्लैंड से सेल ली गई थी, इस सेल से न्यूक्लियस निकाला गया. न्यूक्लियस जो इस सेल का था वो निकाल के इस एग के अंदर डाला गया. ठीक है, यानी इसके अंदर फिन डॉर्सेट का न्यूक्लियस है. ठीक है, अब ये फिर से एग कंप्लीट हो गया बिकॉज इट हैज़ अ न्यूक्लियस नाउ. तो उसके बाद ये एग को उठा के इस स्कॉटिश ब्लैक फेस ईव के अंदर इम्प्लांट किया गया. ठीक है, और इम्प्लांटेशन के बाद
बिल्कुल वैसे ही इसका डेवलपमेंट हुआ जिस तरह से एक नॉर्मल शीप के बच्चे का होना चाहिए। तो यहाँ वाला इसकी मेमोरी ग्लैंड से सेल ली गई, उसका न्यूक्लियस इस वाले के एग के अंदर इम्प्लांट किया गया। उसके बाद ये जो सेल है इसको उठा के इसी स्कॉटिश ब्लैकफेस ईव के अंदर इम्प्लांट की गई और उसके बाद उसका डेवलपमेंट बिल्कुल वैसे ही था, नॉर्मल सा जैसे दूसरों का होता, जिस तरह से नॉर्मली होता वैसे डेवलपमेंट हुआ। एंड फाइनली 5 जून 1996 के डेट में डॉली बॉर्न हुई। डॉली वाज बॉर्न, ठीक है। ये एक सक्सेस थी, पहला सक्सेसफुल एनिमल क्लोन बनाया गया था। उसके बाद जो डॉली है इसने कुछ ऑफस्प्रिंग्स दिए, लेकिन कुछ ही टाइम के बाद इन 2003 ये सडन लंग डिजीज़ की वजह से इसकी डेथ हो गई। शी डाइड इन 2003, ठीक है। एंड देन बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स चलते गए इसी क्लोनिंग पर, जिसमें अनफॉर्चुनेटली इन एक्सपेरिमेंट्स के अंदर कोई भी इस तरह का क्लोन फिर से नहीं बना। वो या तो क्लोनिंग से पहले ही मरते या क्लोनिंग के बाद ही जल्दी मरते।